देखिए आज हम आए हैं प्राथमिक विद्यालय ठेकपुरा। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है, अच्छे से देखिए आप लोग, ये स्कूल है प्राथमिक विद्यालय ठेकपुरा। और इसमें देखिए ये सब बिल्डिंग है और किस प्रकार से इस बिल्डिंग का फंडिंग हुआ है ना। आज तक खिड़की के बाड़ी लगा है, पेंट हुआ है। देखिए पेंट का क्या है, बिना मतलब कि प्लास्टर किए पेंट हो रहा है। ये सब घर का स्थिति देख सकते हैं, इतना घोर। इसमें ये बच्चे सब पढ़ते हैं। क्या यही स्कूल में पढ़ता है इस? हाँ यही स्कूल में पढ़े छो मास्टर बढ़िया से। यहाँ कौन रूम में बैठ कर पढ़े छे? एहू सब रूम में पढ़े छे नहीं रहा। देखिए ये बच्चे सब है यहाँ पे, और स्कूल का कंडीशन देखिए, उसमें खाना पीना बनता है। चलिए एक दो रूम के अंदर दिखाते। देखिए ये सब रूम कैसा है, आप लोग देख सकते हैं। नीचे का हाल देखिए, बोर्ड भी देख सकते हैं। और इस स्कूल के बारे में क्या कहें, हम भी इसी स्कूल से पढ़ के निकले हैं, लेकिन देख के अब रोना आता है। ये सब बाथरूम बना है शायद आज तक। देखिए इसमें क्या है, ये सब पैसा का बर्बादी इसी को कहते हैं। सरकार का पैसा है, लूट लिया जाए जितने भी यहाँ के। ये देखिए बाथरूम का ये चीज देखिए, अगर आपको भी समझ में आएगा। बिहार का सबसे पिछड़ा स्कूल इसी को कहते। देखिए ये टंकी का पार्ट तक गिर गया है, इसमें किस प्रकार से इसका फाउंडेशन हुआ है आप देख सकते हैं। ये सारा चीज, बाउंड्री का तो नाम ही नहीं है। और ये स्कूल में मात्र 2 रूम में केवाड़ी है और खिड़की है। जब हम लोग पढ़ते थे तभी ये सब रूम बना था। अभी का स्थिति देख सकते हैं, ना कहीं बाउंड्री ना कुछ। और 2 बिल्डिंग बना है, दोनों का हाल चाल आप देख सकते हैं। और ये भी, ये सब रूम को आप देख सकते हैं अच्छे से। इधर भी बाथरूम सब बना है, पैसा तो आ रहा है लेकिन कहाँ जा रहा है कोई पता नहीं। इधर भी देखिए बाथरूम सब है अंदर में, उसका भी स्थिति जर्जर है। ये रूम का देखिए नीचे का हाल। ये क्लासरूम है, देखिए क्या है, इसमें बच्चे पढ़ते हैं। देखिए कुछ कुछ पढ़ाया भी गया है, क्या पढ़ाया गया है। बोर्ड का हालत देख सकते हैं। देखिए ये सब चीज, ये स्कूल में बिना खिड़की के बाड़ी का स्कूल है, देख सकते हैं। ये सब चीज क्या कहा जाए इसके बारे में आप लोग। मनोहर जी, आपके गांव का स्कूल के बारे में आप 2-3 लाइन बताइए, जो क्या काहे ऐसा समस्या है, या क्या है इस स्कूल का कंडीशन ऐसा है? बहुत ही स्थिति है जो दयनीय है इस स्कूल का। और हम लोग चाहेंगे जो आप लोग फॉरवर्ड कीजिए इस वीडियो को, आगे तक बढ़ाइए, जो कि सरकार तक पहुंच पाए और कुछ स्टेप ले लिया जाए इस स्कूल के बारे में। क्योंकि जो जिस हिसाब से विकास हो रही है अभी बिहार में, उस हिसाब से इस स्कूल का जो है नहीं हो रहा है। तो हम लोग चाहते हैं इस पर आप लोग ये आवाज उठाएं और आगे बढ़ाएं इसको। क्या के पाठक को इस स्कूल के बारे में सोचना चाहिए या नहीं? और सोचना चाहिए। और क्योंकि यहाँ पे अच्छा पॉपुलेशन है, अच्छा और ब्राह्मण टोला का स्कूल है, सबसे बड़ा टोला का स्कूल है। और यहाँ पे और भी जाति के बच्चे पढ़ते हैं। जी जी, बहुत अलग अलग कास्ट के बच्चे हैं, पढ़ते हैं यहाँ पे। यदि आपका बेसिक एजुकेशन ही अच्छा से नहीं हुआ तो आगे जाके क्या हो सकता है। तो इसलिए चाहते हैं जो इसमें सुधार किया जाए। देखिए, और सिर्फ टीचर की बहाली और भी बहुत सारी चीज़ों से आपका नहीं होगा। थोड़ा सा देखिए इसमें क्या क्या लिखा हुआ है। यहाँ के टीचर, जो ये अररिया का स्कूल है, और हम अररिया के डीएम से आग्रह करते हैं कि इस स्कूल के बारे में थोड़ा सा सोचिए और थोड़ा सा देखिए। तो चलिए धन्यवाद। ये प्राथमिक विद्यालय ठेकपुरा भोरहा पंचायत में ये स्कूल है, और थोड़ा सा इस पर आप लोग संज्ञान लीजिए।